Hello everyone, welcome to the 15th anniversary celebration of the film 1971, which is co-written and directed by Amrit Sagar, and which is also co-written by Piyush Mishra. And it stars Manoj Bajpayee and like a lot of other great actors, Deepak Dobreyal, Ravi Kishan, aur bhi bahut hai, jinka naam aur jinka zikr aage video mein hota hi rahega. So let's get into it. Like, first of all, let me introduce the guests. Manishji, the Bollywood fanatic, the Bollywood geek of my podcast. Ke, like, kuch bhi Bollywood hota hai, Manishji ko to bulana padta hi hai yaar. Aise celebration mein to zarur bulana padta hai. So unke bina wo aisa adhura rehta hai. So welcome, Manishji. Next is Suhani. Suhani, Bollywood kam Hollywood obviously zyada. वो खुद हॉलीवुड के देश में रहते तो उनको हॉलीवुड के फिल्म्स में ज्यादा मैं इनवाइट आई एम अ हिंदी फिल्म लवर एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली कम्स ऑन टॉप या एब्सोल्युटली बट या वेलकम सुहानी एंड कब मनीष जी सो लेट्स डाइव इनटू इट मनीष जी कब फिल्म देखी आपने और लाइक कैसा लगा था करंट रीवॉच के टाइम पे भी कैसा लगा Okay, thanks Sanket for inviting me again, and thanks to, I mean, it's great to meet Suhani online again. So 1971, ये film 2007 में जैसे कि 15 years पहले बनाई आई थी, तो let me be very honest, जब ये film आई थी तो मैंने नहीं देखी थी उस समय, I can't lie, although हाँ 2007 में I had just heard कि film release हुई है, and Maybe Suhani can second me on that, but film का बहुत बड़ा release हुआ भी नहीं था. It was just like film आ रही है. और Bajpayee wasn't in a great phase, to be honest. हाँ, मतलब there was a low phase for Bajpayee also, and it was before Rajneeti. Rajneeti brought him back. So Rajneeti से पहले क्योंकि films, this was one of those films which wasn't थोड़ा बहुत नाम था एंड आई बी वेरी ऑनेस्ट नाम इसलिए था बिकॉज ये रामानंद सागर के बैनर से सागर ग्रैंडसन आई थी तो था कि भाई मतलब इतना बड़ा बैनर है जो सीरियल्स और उसमें तो बट आई थिंक पूरे सब डिपार्टमेंट्स में उनके उनका ही नाम छाया था राइट आई थिंक डायरेक्टर टू राइटर्स टू एक्चुअली मैं आपको बताऊं तो रामानंद सागर जो हैं वो जो थे रादर वो बहुत बड़े डॉयन हिंदी फिल्म इंडस्ट्री और टेलीविजन के उनको टेलीविजन के लिए ज्यादा याद किया जाता है बिकॉज ऑफ रामायण बेसिकली एंड ऑफ कोर्स उसके बाद जो भी है बट मूवीज में भी उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है ही वाज अ ग्रेट पर्सनालिटी एंड व्हेन ही सेड हिज सन्स एंटर्ड द फोर सन्स एंड देन ग्रैंडसन तो पूरा एक अपने आप में एक बहुत बड़ी बॉलीवुड फैमिली थी यस दे मूव टू टेलीविजन एंड फिल्म्स को उन्होंने काफी टाइम के लिए बंद कर दिया था बट व्हेन दे केम बैक विद सो उस समय फिल्म का ज्यादा हाइप नहीं हुआ था And I distinctly remember that I watched this film almost 3 years after it came, somewhere around 2010. और वो भी मैंने online मतलब I still remember मैंने पुणे में देखी थी मूवी क्योंकि मैं प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहा था जिसमें कुछ नाइट शिफ्ट थी उस समय शिफ्ट में तो there was some 2-3 hours break and I just switched on online work कर रहा था तो I just saw this film is finally coming and I saw but once it started I think 5 or 10 minutes into the film I couldn't switch it off. It was just amazing. उससे पहले मैंने को within those 3 years, 2007 to 2010 के बीच में मैंने reviews पढ़ने start कर दिए थे कि it was one of the most underrated film. यही general एक headline थी हर review में कि not just Bajpayee's most underrated performance, but it is a very underrated film. तो जब मैंने देखी and I'm being honest, I think 10 minutes के बाद into the film I couldn't switch it off. When it ended. And of course, there's no suspense. We all have seen the film. It ends on a tragic note. So there was something like I felt kind of hollowness because as we go inside the film, usme jo itni struggle hai, and then in the end, the way it ends, you feel kind of helpless. So it was amazing. Matlab, it is amazing rather. 15 years down the line, agar humne film aaj bhi dobara अभी रिकैप की होगी तो टेक्निकली इट स्टिल लुक्स एज फ्रेश एज यस्टरडे ऐसा कुछ भी आप कोई नहीं कह सकता कि 15 साल पहले की है बहुत अच्छी शूट की है और जिस तरह से मैं टेक्निकल ही बात कर रहा हूँ इमोशनल कंटेंट में बाद में आऊँगा तो टेक्निकलिटीज बहुत अच्छी शूट थी एक्चुअल आपको यू आर ट्रांसपोर्टेड इनटू द कैंप जो इंडिया पाकिस्तान फीलिंग्स है एज अ व्यूअर ऑल्सो यू कुड रियलाइज ऐसा फेकनेस जो हिंदी कमर्शियल फिल्म्स में लगती है वो नहीं है इस फिल्म में बहुत ज्यादा हार्डकोर कमर्शियल फिल्म है भी नहीं है लेकिन नाइदर वो
आर्टी फिल्म है, बट आई थिंक क्योंकि स्टार्स भी जैसा कुछ है नहीं ना इस फिल्म में, नहीं आप मैं बता रहा हूं बिगेस्ट नेम वाज वाजपेयी ओनली एंड दैट ही हिमसेल्फ वाजंट ऑन हिज पीक एट दैट टाइम, सो बाकी जो थे मैं तो कभी नाम भी नहीं सुना था, व्हाई आई वोंट मैं पीयूष मिश्रा भी यस मकबूल वाज देयर बट ठीक है, मतलब ऐसा नहीं था कि भाई हम कि हमें नाम भी मेरे को उतना ढंग से नहीं पता था, बाकी तो रवि किशन वगैरह वी जस्ट न्यू कि भोजपुरी एक्टर्स हैं, ऐसा कुछ नहीं और पता था कि ऐसा कुछ होने वाला, दीपक डोगरियाल भी हाँ ये नहीं ओमकारा आ गई थी, ओमकारा आ गई थी हाँ, तो ओमकारा के बाद था एंड ऑफ कोर्स प्रिय कुमुद मिश्रा एंड ऑल सब दे वर रिलेटिवली ऑल वर इवन मानव कॉल भी लाइक इतना कुछ वेल नोन नहीं थे तभी एक्चुअली आई वुड जस्ट लाइक टू ऐड दैट मानव कॉल प्रोबेबली वाज ऑन अ ब्रेक, इट वाज वन ऑफ हिज यू नो दोस फेसेस व्हेन ही वाज डिसिल्यूजन्ड फ्रॉम द काइंड ऑफ रोल्स एंड फिल्म्स ही वाज गेटिंग, और उनका वो एक मोह भंग हो गया था एंड ही वाज मोर इनटू थिएटर, सो ही हैड टेकन अ ब्रेक डेलिबरेट एंड यू नो thoughtful break from the kind of films he was doing and he was getting offered. Aur us beech mein I think 1971 aayi thi aur uske baad again he didn't do anything remarkable till Kai Poche. He was good in I am but again I am was not a mainstream successful popular films. So Manav Kaul ka bhi wo phase tha. राइट तो मूवीज मूवी के बारे में मैं ये बोलूंगा कि इंडिया में मुझे एक्चुअली जब मैं स्कूल में था तो मुझे एक वो था कि इंडिया में वॉर फिल्म्स क्यों नहीं बनती, और बनती भी हैं तो आर्मी बेस अच्छी नहीं बनती, मतलब मैं जब स्कूल में था मैं बहुत छोटे स्कूल की बात कर रहा हूँ जब मैं तब बॉर्डर नहीं आई थी तो मैं आई नो संकेत योर स्टैंड ऑन बॉर्डर बट मेरे लिए खैर बॉर्डर वॉज स्पेशल बिकॉज व्हेन इट केम इन स्कूल इट वॉज लाइक द सेलिब्रेशन की फाइनली एक ग्रैंड एक वॉर फिल्म आई है, हालांकि मेरे ग्रैंड पेरेंट्स भी बताते थे कि एक हकीकत भी एक पुरानी फिल्म है जो थी जो मैंने बाद में रेट्रोस्पेक्ट में देखी, बट नेवरदलेस उसके बाद एज आई ग्रू अप आई वॉच्ड फ्यू फिल्म्स बेस्ड ऑन आर्मी व्हिच वर रियली वेरी वेल मेड लाइक प्रहार, नाना पटेकर, शशि कपूर विजेता इफ यू हैव सीन इट, इट्स ऑन द एयरफोर्स, इट्स एन अमेजिंग फिल्म, बट ये जो मूवी है ये एक्चुअली वॉर पे नहीं है, ये वॉर के सिनेरियो है लेकिन उसके बियॉन्ड, मतलब जो जैसे कि हॉलीवुड में ग्रेट एस्केप या एस्केप टू विक्ट्री इस तरह की जो फिल्म्स हैं, हिंदी में भी ट्राई की थी अगर आपने देखी हो दीवार, लेट्स ब्रिंग बैक आवर हीरोज, अमिताभ बच्चन की एक फिल्म आई थी और बहुत हाइप फिल्म थी संजय दत्त, अमिताभ, अक्षय खन्ना, के मेनन का मेन ह्यूज ब्रेक था एज द मेन विलन ऑपोजिट अमिताभ, संजय, अक्षय खन्ना तीनों के मुकाबले, बट वो फिल्म एक एक्शन फिल्म के अलावा और ज्यादा इंपैक्ट नहीं कर पाई, इट वाज जस्ट एन एक्शन फिल्म, इमोशनल पंच उसमें उतना नहीं था। डॉक्टर बरोबर बोल रहा है, बॉर्डर वाज अ ग्रेट मूवी, आई एम सो सॉरी बट ये डॉक्टर का नहीं, आई एग्री, मैं तो बोल रहा हूँ बॉर्डर आई लव, मैं तो मुझे तो एलओसी भी पसंद है तो इसलिए मैं उस पे नहीं जाऊंगा लेकिन एनीवे कमिंग बैक इस पे तो जो कैंप्स की कंडीशन है जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, आर्टिफिशियलनेस जो है, अगर आप देखोगे दीवार ये वाली 2004 वाली और आप देखोगे 1971 ठीक है, तो दोनों ही सिमिलर ही सेटअप में है, सिमिलर सिनेरियो में है, और जो 71 के जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर है उनको जिनेवा कन्वेंशन के रूल्स के अगेंस्ट रखा गया है राइट, और जैसे मैं बता रहा हूँ हॉलीवुड ने ब्रिज ऑन रिवर क्वाई वगैरह जैसी कल्ट फिल्म, मैं मेंशन करने ही वाला था एक्चुअली उस फिल्म का, तो इतनी इंपैक्टफुल फिल्म है तो हम लोग ठीक है बजट पे नहीं बना पाए बट इमोशनल इंपैक्ट पे भी कोई प्रिजनर ऑफ वॉर पे रेफरेंसेस हैं, मैं रेफरेंसेस आपको बता सकता हूँ और रेफरेंसेस मैं बता रहा हूँ इसलिए कि अगर आपको टाइम मिले तो आप देखिएगा, अमिताभ बच्चन की फर्स्ट फिल्म है साथ हिंदुस्तानी, जो शायद नाम लोगों को केवल इसके लिए पता है कि अमिताभ की फर्स्ट फिल्म है, उसके भी लोगों ने देखी भी नहीं है बट आई हैव वॉच्ड, इट्स अ ब्रिलियंट फिल्म, तो उसमें एंड में जो पार्ट है लास्ट 10 मिनट्स है उसमें अमिताभ बच्चन प्रिजनर ऑफ वॉर होता है, वो 10 मिनट्स में ही के अब्बास ने इम्पैक्ट दिखा दिया है,
उसके बियॉन्ड प्रिजनर ऑफ वॉर पे कोई अच्छी फिल्म नहीं बनी थी। तो जब आप प्रिजनर ऑफ वॉर पे और उनके एस्केप पे ऐसी फिल्म बना रहे हैं, बहुत एम्बिशियस है एंड इट वाज वेरी अमेजिंग। सो आई लाइक सुहानी टू ऐड ऑन दैट, मैं क्योंकि मैं फिर बोलता हूं मैं आई हैव लॉट टू से ऑन दैट, आई विल कम बैक ऑन दिस। इवन एक्चुअली डॉक्टर आल्सो मतलब वो ज्वाइन हो गए, लेकिन वो बहुत पहले से ज्वाइन हुए और डॉक्टर वो भी रिस्पोंडिंग सिंस बिगिनिंग reading and he is saying correct because the ambitious Deewar was a big film. Deewar, let's bring our heroes, it was a really big film. I think Milan Luthra made it if I'm not wrong, aur bahut bade canvas pe thi aur kafi bada release bhi tha, but aur wo Amitabh ka comeback ho chuka tha. Ha dekho, he's seen Saath Hindustani, so he's vetoing what I'm saying. You must watch the few films Sanket which you will understand कि पहले भी पुरानी भी फिल्म्स अच्छी बनी हैं, जो एक पॉपुलर परसेप्शन हो गया कि नहीं हिंदी फिल्म्स तो अच्छी 2000 के बाद बनना स्टार्ट हुई हैं, ये मैं तो अग्री नहीं करता, बट जो लोग अग्री करते हैं मैं चाहता हूँ कि दे शुड वॉच फिल्म्स। ऑफ कोर्स आप टेक्निकल फाइननेस उसमें अज्यूम ना एक्सपेक्ट करें, बट आप कंटेंट देखेंगे तो यू विल रियलाइज दैट बात है। लाइक वो स्टोरी और वो जो इमोशंस के ऊपर ज्यादा जाना चाहिए कंपेयर टू टेक्निकल, बिकॉज ऑब्वियसली इतना बजट शायद से नहीं हुआ होता होगा अपने लाइक इंडस्ट्री में। जैसे 1971 सक्सीड्स इन द इमोशनल पंच, एब्सोल्युटली। बट ओके या सुहानी, नेक्स्ट यू, आपको कैसे लगा? बिफोर स्पीकिंग अबाउट अदर एस्पेक्ट्स, आई विल से दैट इवन कंसीडरिंग जो बजट रहा होगा, बहुत ही एलिगेंट और डिसेंट प्रोडक्शन डिजाइन है। आई विल से द चॉइस ऑफ लोकेशंस, एंड जैसे मनीष ने बात की कि जिस तरह का कैंप था, जिस तरह के उनकी केबिन्स थे, दे लुक क्लोज टू रियल। आई इवन लाइक दैट होल सीन मनीष, जहाँ पे दे स्टे इन अ होटल, और होटल में जो एक अटैक एंड चेस सीक्वेंस है, इट्स सच अ स्मॉल रूम, एंड दैट रूम इज एग्जैक्टली लाइक एक छोटे से गाँव में कैसा होटल होगा और कितना रियल होगा, किस तरह का कमरा होगा, किस तरह का उसका सेटअप होगा, कहाँ से उसका एग्जिट होगा, और वो जो इतनी लिमिटेड एक क्या बोलना चाहिए एरिया में जो चेस सीक्वेंस और जो थ्रिल पैदा किया गया है, इट्स रियली, यू नो, इट टेक्स स्किल ऑफ अ गुड डायरेक्टर टू मेक अ वेरी गुड प्रोडक्ट ऑफ ऑल द लिमिटेड रिसोर्सेज ही है। सो आई हैव नो कंप्लेंट्स फ्रॉम द इवन द प्रोडक्शन डिजाइन ऑफ द फिल्म। So technically also it's a good film. It's not a film where you can laugh over the technical aspects of the film. Is tarah ki film nahi hai. Oh, border jaisa wo waisa nahi hai. In fact, it makes it more real and more earthy, I'll say. So you are able to relate to the stories that how these prisoners of wars were thriving or surviving in those spaces. But for me, I think the film belongs to Piyush Mishra, because the screenplay and dialogues are from him, and if the screenplay is not good, agar is film ka screenplay acha nahi hota, agar wo dialogues acche nahi hote, agar wo scene by scene kahani utni achhi se nahi likhi gayi hoti, to mujhe nahi lagta ki bahut acche actors bhi इस फिल्म को इस तरीके से कैरी कर पाते। सो फॉर मी द स्टार ऑफ द फिल्म इज क्लियरली द स्क्रीन प्ले एंड द डायलॉग्स, बिकॉज एज आई सेड, बहुत ही साफ कहानी है, बहुत ही डायरेक्ट कहानी है, कुछ बहुत ही नॉन लीनियर नरेटिव नहीं है, कोई बहुत भी पास ग्लोरिफिकेशन नहीं है, या फिर ऐसा नहीं कि हमको फ्लैशबैक में ले जा रहे हैं कि क्या वॉर हो रहा था और किस तरह से हम यहाँ पहुंचे। बहुत ही डायलॉग ओरिएंटेड और स्ट्रॉन्ग स्क्रीनप्ले के पे टिकी हुई ये कहानी है, एंड जिस तरह से पीयूष मिश्रा ने जितनी कैफियत से ये कहानी लिखी है ना, कि कुछ भी अननेसेसरी डिस्ट्रैक्शन या एलिमेंट डाले बिना उन्होंने अपनी एक जो बात कही है और जो उसे इमोशन पैदा किया, जिस तरह से, और आई थिंक वो परफॉर्मेंसेस भी स्क्रीन प्ले से ही आए हैं, जिस तरह के कैरेक्टर्स लिखे हुए हैं। सो फॉर मी द स्टार ऑफ द शो इज स्क्रीन प्ले एंड डायलॉग्स बाय पीयूष मिश्रा, और यस, अमेजिंग परफॉर्मेंस बाय मनोज बाजपेयी, हार्ट टचिंग, एंड जो फिल्म उनके नरेशन से शुरू होती है, आप उस कहानी की गंभीरता
उससे मिल जाती है कि जब वो जिस तरीके से वो फिल्म कहानी को नरेट करते हैं. एंड इट्स अ ग्रेट आयरनी दैट जिस तरह से इन प्रिजनर ऑफ वॉर्स की कहानी और ये फिल्म जिस तरह से इतिहास में कहीं दब गई थी, क्योंकि 2007 में इतनी अच्छी अच्छी फिल्में आई थी, इतनी सक्सेसफुल, और जिस तरह से ये कहा, सॉरी आई मीन टू से कि जिस तरह से ये कहानी ये, और ये जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर्स हैं, ये इनकी लाइफ इतिहास में कहीं दब गई थी, उसी तरह से इस फिल्म का भी फेट ऐसे ही था. It was actually lost in the big releases of 2007. I didn't know about this film. Maybe मैंने एक आध कुछ ट्रेलर देखा होगा, but no one cared at that time. और क्योंकि शायद इस तरह से publicize या promote भी नहीं कहीं. तो भी कुछ ऐसा कुछ major big release ऐसा था मई या अप्रैल में. That's what I think. नहीं नहीं था. But then I think in some of my train journeys I bought a book of Abhijit Ghosh. एंड उन्होंने एक बुक लिखी है, ये उस समय की बात है जब अंडररेटेड फिल्म्स के बारे में बुक्स लिखी जाती थी, नॉट इंस्टाग्राम लिस्टिकल्स या फेसबुक पोस्ट. तो उन्होंने अभिजीत घोष ने एक फिल्म लिखी थी, सॉरी एक बुक लिखी थी, इट्स कॉल्ड 40 रीटेक्स. आई हैव हर्ड अबाउट इट. 40 फिल्म्स की का उनका एक बुक है, उनका एक सिलेक्शन है जो अंडररेटेड है आज के वोकैबुलरी में अगर हम बोले, और जिनके बारे में और बात ही की जानी चाहिए. तो उसमें 1971 का जिक्र था. एंड इट्स अ गुड बुक क्योंकि उनका सिलेक्शन बहुत अच्छा है. इट टॉक्स अबाउट फिल्म कॉल्ड हल्ला जिसमें सुशांत सिंह एंड रजत कपूर हैं. नॉइस पे है. या इट्स अबाउट नॉइस पोल्यूशन. नॉइस पोल्यूशन ऑफ एन अर्बन लाइफ. एंड हाउ टू आई हैव सीन द I've seen the promo somewhere, वो film festival के जो snippets आते थे पहले, अब तो खैर I don't know, आज की ऐसी film आई है, तो मुझे I remember now that you mentioned कि ऐसा कुछ आया था. It talked about मातृभूमि and it also talked about, there was one film about जो बिहार में लड़के उठा लेने वाली शादी होती है जिसमें उस वो भी आई एम फॉरगेटिंग द नेम ऑफ द फिल्म. तो ये सारी फिल्म्स का जिक्र था. तो उसमें मैंने 1971 के बारे में पढ़ा था और आई थिंक मैंने उसके तुरंत बाद आई ट्राइड टू फाइंड दिस मूवी एंड मैंने किसी तरीके से देखी भी थी, लेकिन अनलेस दिस वीडियो मैं भूल चुकी थी इस फिल्म के बारे में. बट आई रिमेम्बर्ड द एंडिंग. आई रिमेम्बर दैट इट एब्सोल्युटली लेफ्ट मी हार्ट ब्रोकन द एंडिंग ऑफ द फिल्म. आई रिमेम्बर्ड द परफॉर्मेंसेस. But I didn't remember that Piyush Mishra was the person behind shaping this story. So, yeah, we can go ahead with other discussion if you guys want. Absolutely, absolutely. Actually, yeah, good. Sorry. Nani, I'm really touched by three points which Suhani said. First of all, I think, Suhani, I haven't read the book, but I remember seeing that list because it came, I think, in some... websites hai wo ki aisi book hai. So if I'm not wrong, shayad JP Datta's Hathiyar also is in that list. If yeah, I'm not I wrong. Think it's in the book. I think it is there. I really loved the way you use the word kafiyat because ye language hum log ke vocabulary se gayab ho rahi hai. So it is great to hear ki kuch koi to hai jo senses mein ho raha hai. Lekin aap jo sabse touching baat jo which I really liked the way you said is you have drawn a parallel with the prisoners of war of 1971 and the film 1971, and it is totally correct. Like the Prisoners of War, the film also it like slowly and steadily, it took years and years of people watching and rewatching that it became shayad ye baat yahan kehna bahut zaruri hai ki lockdown 1 mein this film on YouTube touched millions and millions of hits. It is I think one of the biggest hits ever on YouTube, which Vajpayee has himself proudly said in many of his interviews, he finally after 12, 13, 14 years of a film release, it is accepted this way. Thanks to in the sense that people were like desperate to watch something good and it became. But coming back on the story, which is Prisoners of War, so this is obviously a fact, hai, sadly, which is shown. It's not that it's all fiction. Hai. और काफी कुछ है जो फिल्म के क्रेडिट्स में भी एंड में आप देखते हैं और ये रिकॉर्ड्स में भी है कि आज भी बहुत से प्रिजनर्स ऑफ वॉर रिलीज नहीं हुए और वो सर्वाइव भी हैं कि नहीं है वो किसी को रिकॉर्ड में नहीं है. बट व्हाट आई रियली लाइक्ड एंड आई हैव टू मेंशन एक बात, शायद आप लोगों नाम भी नहीं सुना हो, जब रमानंद सागर की एक मूवी है
लेट 60s की या अर्ली 70s की, देयर इज अ फिल्म को बाय द नेम ललकार. सो इट स्टार्स टू ऑफ हिज फेवरेट हीरोज, धर्मेंद्र एंड राजेंद्र कुमार. इट इज अ वॉर फिल्म. इट इज अ वॉर फिल्म ऑफ, बट टू बी ऑनेस्ट आई हेटेड दैट फिल्म. इट इज रियली, इट्स रियली अ बैड फिल्म. इट्स अ वेरी लाउड टिपिकल जो थी, अनलाइक हकीकत और बॉडो. इट्स बहुत बकवास, मतलब इट इज एनी वे. सो मैंने जब सुना कि भाई रमन सागर ग्रैंडसन हैज मेड अ वॉर बेस्ड फिल्म, तो मेरे दिमाग में पहला सीन वही आया कि बाय गॉड अगर ऐसी होगी तो मैं नहीं देख सकता. बट वेन आई सॉ दैट दिस फिल्म 1971, आई वॉज स्टंड बिकॉज आई डोंट नो इफ यू हैव सीन एनी ऑफ सागर्स वर्क, बट this is unlike anything which his grandfather made. Actually, his grandfather was famous for making larger than life films with larger than life stars, music, big songs. Bahut hit films bhi bani, achhi films hai, Aankhein, Aarzoo, very good films. He was a very popular writer also. He wrote some great films, but they were all very commercial films. And commercial ka matlab ye nahi ki kharab hai, commercial matlab commercial as in, but massy films. Yeah. So and they were really very popular, but this is unlike any of it. So he showed jo spark jo mere khayal se Sagar mein kisi ne bhi nahi dikhayi thi, Sagar film mein. Aur main performances ki baat karu to isme koi shak nahi hai ki this is ab main underrated nahi bolunga because now this film is celebrated, but kafi time tak Bajpayee's underrated, most underrated film rahi hai. Performance, he is brilliant. The way he handles the situations, he is a real okay. So I don't know about Sarhad Paar. Okay, yes, I now this Randhir has mentioned, I remember a poster, seeing a poster or something of Sarhad Paar, but I haven't seen the film. But film mein agar baat kare to Bajpayee jis tarah se handle karta, he shown as the real leader. He very rarely loses his cool. Tense situation mein bhi he tries to handle. He was just excellent. मतलब मेरे अगर अभी भी आप बोलोगे in spite of all the work he's done, top 5 performances of Manoj Bajpayee 1971 for me will definitely be there. This man yeah. quite out. Can I add just one thing, Manish? The way he has acted through his eyes, or there's a scene when after a very long night, difficult night, he realizes that how close they are to Indian border or Indian land ke kitne paas hai wo, in the way even Deepak Dobrayal is amazing. He's brilliant. Sari performance, Manav Kaul is so good. Manav Kaul ki dancing hame dikhti hai is film mein thodi bahut, and unka comic timing, unka action dikhta hai. Sadly unko humne comedy mein ya action mein itna use nahi kiya, lekin unki camaraderie mujhe bahut pasand aayi. Deepak Dobrayal aur मानव कौल को देख के आप कह नहीं सकते हैं कि किसी फिल्म के लिए मिले हुए ये दो एक्टर्स हैं जो एक दोस्त का रोल निभा रहे हैं. दे रियली लुक लाइक यू नो लॉन्ग लॉस्ट फ्रेंड्स एंड क्लोज बडीज. कुमुद मिश्रा वाज लुक सो यंग, एंड इवन रवि किशन इज सो गुड इन दैट सीन, इन दैट होटल सीन ही इज सो गुड. एक्चुअली मैं आई वांटेड टू टच दैट ऑन इन द लास्ट, बट आई विल कम टू दैट. बट आपने एक्शन की बात की, यू कैन कैरी इट फ्रॉम हियर. हां नहीं मैं उसकी बात कर रहा हूं, बट एक्शन की आपने बात की तो आई नीड टू मेंशन जो बाइक सीक्वेंसेस हैं और वो हैं, दे आर सो वेल शॉट. मतलब किसी भी आप हिंदी फिल्म के हिसाब से भी अगर आप बिग बजट भी देख लीजिए तो इट कैन मैच एनी बिग बजट एक्शन. बहुत अमेजिंग था. मुझे फिल्म में सबसे बड़ा सरप्राइज, और मैं जब रीवॉच ये फिल्म आई थिंक रीवॉच की 2010 में देखी थी, तो आई थिंक आई रीवॉच इट इन 2016 और 17 अगेन बिकॉज स्टार गोल्ड स्टार्टेड शोइंग इट नंबर ऑफ टाइम्स 2016-17, तो मैंने तब देखी थी, रीवॉच की थी फिल्म. तो मुझे सबसे बड़ा सरप्राइज जो उस फिल्म में लगा था वो रवि किशन था, बिकॉज रवि किशन भोजपुरी एक्टर होने के बाद भी जो आपने शोज वगैरह में देखा, इट कम्स अक्रॉस एज अ वेरी लाउड एक्टर, मतलब नोन फॉर काइंड ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ व्हिच आई डोंट प्रॉपर्ली आई थिंक उनकी गए साल या हाँ ये आई थी फिर हेरा फेरी में थे वो रवि किशन भी थे, और उससे पहले विलेन के रोल में भंडारकर की आन में भी जो इतने लोग थे उसमें एक शूट आउट वाले वो भी थे. सब में लाउड कैरेक्टर्स हैं, बट इस मूवी में ही इज टेरिबली टेरिफिकली रेस्ट्रेन्ड. ही वाज
amazing. And the scene which Suhani is mentioning, that scene is, as I'm मैं जैसे बात कर रहा हूँ, मेरे को सीन वो सामने आ रहा है, कौन नहीं है वहां पे, दिख जाता है ऐसे सीन में। जैसे कहते हैं ना ब्रिलियंट सिनेमा का है कि मुझे एक्चुअली वो सीन में दो बार देखी मूवी, और वो आई कैन फील द फिजिकल पेन, जो पेन रवि किशन को बुलेट और उस पर लगने के बाद होता है, ही वॉज ब्रिलियंट। मेरे को तो समझ में नहीं आया कि पता नहीं ये शायद बाकी इतने ग्रेट एक्टर्स हैं या डायरेक्टर है या फिर कभी उसने दोबारा उस लेवल का परफॉर्मेंस। हाँ पॉपुलर हो बहुत, मैं पॉपुलैरिटी में, मैं वाज गुड इन मुक्काबाज़, ही वाज रियली गुड इन मुक्काबाज़, आई हैव सीन मुक्काबाज़ आल्सो। नहीं बट दिस इज समथिंग एल्स विद वाजपेयी एंड ऑल दोस एक्टर्स इन फ्रंट, ही वाज जस्ट ब्रिलियंट। मेरे लिए सरप्राइज पैकेज बहुत ज्यादा रहा है हिज कैरेक्टर, आई थिंक जेकब या शायद ऐसे कुछ नाम था ना, ही इज बेस्ड ऑन फेस फ्रॉम पुणे, एंड स्ट्रेटेजी भी जब वो एक्सप्लेन करता है वाजपेयी को, ही वाज एक्सीलेंट। मतलब मेरे लिए पर्सनली आफ्टर वाजपेयी इट वाज एक्चुअली इवन द पेन ही व्हिच ही कुड ब्रॉट वाज वही बोल रहा हूं मनीष, लेकिन जिस तरह से ही शूट्स हिमसेल्फ एंड देन ही डाइज, कोरियोग्राफी लगती है, इट्स बहुत ही सरप्राइजिंग लगता है सोनी एक्चुअली, बहुत ही वेल कोरियोग्राफ्ड act on his part, ki kaise mera haath jayega aur kaise mera sir fir girega and how I will fall down, it's a very choreographed act on his part, so that really came as a big surprise. Absolutely, and absolutely, yeah. What jo art direction and production ki baat jo Suhani mentioned, actually is you can wo jo hotel ka sequence hai aur bhag rahe hain aur ye kar rahe hain jo north india mein पाकिस्तान भी आप पाकिस्तानी दिखाया है, बट जो इवन जो कश्मीर या हिमाचल वगैरह नॉर्थ इंडियन जो स्मॉलर हिल स्टेशन हैं, नॉट शिमला श्रीनगर, वो उसकी जो टोपोग्राफी है वो इट इज एग्जैक्टली द सेम, यू डोंट फील इट्स अ फिल्म। मुझे तो नहीं लगा था कि मूवी देख रहा हूँ मैं उन सब सीक्वेंसेस में, तो यही ऐसा आए थे आजकल के फिल्म्स में जो हुआ सो हैवी ऑन वीएफएक्स एंड सीजीआई, लेकिन दे डोंट नो हाउ टू यू नो मेक इट what should I say real to and usme flesh aur bones kaise laya jaye, ye seriously lacking hai and the way absolutely actually Suhani abhi hi thode saalon pehle ek series aayi thi Amazon pe the forgotten army karke jo Kabir Khan ki thi, yeah I know, it is nothing like 1971 matlab jitna inspiration jaisa डायरेक्शन एंड अच्छा स्क्रीन प्ले पैदा कर सकता है जो इफेक्ट प्रोबेबली वी डोंट नीड दैट मच ऑफ डिपेंडेंस ऑन you know some artificial world making, right? If you have solid actors and solid screenplay and solid direction, you're good to go, and absolutely, this has proved in 1971. Absolutely. So doctor is right when he says that Ravi Kishan was just higher on the success, yeah, of Big Boss. I remember zindagi Big Boss zindagi झंडुआ फिर भी घमंडुआ, तो टैगलाइंस जो हैं वो इट बिकेम पार्ट ऑफ वोकैबुलरी उस समय। उस समय बिग बॉस बहुत लोग देखते थे, अब तो मतलब आई डोंट नो व्हाटएवर द वे इट वेंट डाउन। तो रवि किशन एक्चुअली केम आउट वेरी पॉपुलर ऑफ दैट शो, डेफिनेटली ही डिडंट विन, आई थिंक ही केम रनर्स अप, एंड आई थिंक दैट वाज द फर्स्ट वन इफ आई एम नॉट, डॉक्टर कैन जस्ट वीटो मी ऑन दैट, बट I think Rahul Roy won it because that is the only Big Boss I saw. So इसलिए मुझे याद है कि I think he came runners up, but he got more popularity actually than the winner, which I think was not Rahul Bose, sorry, he also Rahul Roy. Adapted himself very in a very different way. He brought his real personality and he let people you know fall in love or admire him for that. There was no pretense, I guess. मतलब 1971 में उनका लुक भी जो है मुस्टैच वगैरह के संग इट इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम व्हाट वी सी या फर्स्ट सीजन या सो दैट वाज। और एक्चुअली अगर आपको याद हो, मतलब याद होगी 1971 में वो जो कवाली सीक्वेंस है, लाइट चली गई, मतलब वो आपको लगता है कि हाँ ऐसा हो सकता है,
वरना जनरली हम एस्केपिस्ट के जो सीन्स होते हैं मूवीज में, स्पेसिफिकली हिंदी फिल्म्स में, वो बहुत इमेजिनेटिव होते हैं, जो कि हाँ चलो यार चलता है सिंपल रिटन सीन, मतलब बहुत ही जो जो सोर्सेज हैं उसका, और जो कैंप में भी जिससे जो हम कर सकते हैं प्लान वही यूज किया है. बहुत बहुत अमेजिंग है. और मुझे ये भी लगता है इवन दैट सीन संकेत एंड मनीष, जिसमें वो एक भर्ती तैयार करते हैं और उससे डाई करते हैं अपने यूनिफॉर्म को, मुझे लगता है पीयूष मिश्रा का ये जो है ना, ये आप जिंदगी से लाते हैं. आप जितना जिंदगी में देखे रहते हैं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कि आपने देखा है अपने पड़ोस में या अपने घर में ऐसे भट्टी तैयार करते हुए, और या आप कभी गए हैं सच में डाई वालों के पास. तो आई थिंक दिस ऑल कम्स विद रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस. एंड इवन आई थिंक दिस होल इवेंट ऑफ पार्टीशन एंड द aftermath of it is very close to Piyush Mishra's heart. And he wo ab unki ek bahut hi famous popular poem bhi hai Husna, jo wo hamesha recite karte hain. He often cries while reciting that, jo unhone khud hi likhi hai. Aur wo bhi if I remember correctly, forgive me if I'm mistaking it, but he उनकी एक ऐसी लड़की की कहानी है जो पार्टीशन के बाद उस तरफ रह गई और शायद वो उनको बहुत अजीज थी या उनसे वो प्यार करते थे या उनका कुछ लगाव था. तो आई थिंक ये कहानी भी इट कम्स क्लोज फ्रॉम हिज हार्ट, ये पूरा स्क्रीन प्ले. ओके, सो आई वाज जस्ट रीडिंग व्हाट डॉक्टर सेइंग. नो आई हैव एटलीस्ट आई हैवंट वॉच्ड गांधी टू हिटलर. आई अगेन आई थिंक आई हैव सीन द पोस्टर समवेयर, बट बियॉन्ड दैट मेरे को probably Suhani or Sanket can answer if they have seen this film Gandhi to Hitler. मैं तो पहली बार सुना. मुझे नहीं, मैंने पोस्टर देखा है कहीं पे, पोस्टर कहीं देखा है मैंने. बट पीयूष मिश्रा आई थिंक ऑफ कोर्स मकबूल से पहले भी, दूरदर्शन के टाइम से सीरियल्स एंड देन दिल से, बट मकबूल वाज द फिल्म, जैसे कि मकबूल ने बहुत लोगों को अराइव कराया था. लेकिन यस इट वाज 1971 जो इनफैक्ट अगर आप अभी मैं एक बात कर रहा हूँ जस्ट फेसबुक ग्रुप पे जो हमारा में काफी डिस्कशन होता है, तो उसमें एक फ्रेंड है अभिषेक करे, वो ही मिमिक्स पीयूष मिश्रा अलॉट. एंड जितनी मिमिक्री होती है वो 1971 के सीक्वेंसेस की ही है, जब वो हेलीकॉप्टर से बात कर रहा है, फेस भी नहीं दिखा रहे पीयूष का, बट यू नो इट इज पीयूष मिश्रा, राइट? ही हैज दिस कैरेक्टरिस्टिक वे ऑफ सेइंग डायलॉग्स फास्ट एंड देन या. तो मैं ये बोल रहा हूँ कि जो एक जो चीज मकबूल से स्टार्ट हुई थी, बट मकबूल में इतने ग्रेट एक्टर्स थे कि एवरीवन सॉ हिम ऑफ कोर्स, बट वो जो एक अराइवल है दैट इज ऑफ कोर्स एज एन एक्टर आल्सो, राइटर तो, बट एज एन एक्टर आल्सो इट इज 1971 फॉर पीयूष मिश्रा. सो देयर इज ये उनका काइंड ऑफ कुछ एक्टिंग ब्रेक, सॉरी राइटिंग ब्रेक थ्रू ऐसा कुछ तो था, समथिंग ऐसा कुछ था. आई थिंक सो, आई डोंट थिंक सो. उन्होंने आई एम श्योर पहले भी लिखा होगा, पहले भी थिएटर में, बट मूवीज में जैसे गुलाल वगैरह में तो उन्होंने पोएम्स वगैरह लिखी थी व्हिच केम लेटर, बट इसमें आई थिंक स्क्रीन प्ले एटलीस्ट बड़ी फिल्म में, हो सकता है शॉर्ट फिल्म्स वगैरह में किया हो. बट यस, बट वन थिंग आई वांट टू, आई डोंट नो, दिस इज अ मिस्ट्री काइंड ऑफ थिंग फॉर मी आल्सो, कि व्हाई आई मीन डायरेक्टर सागर ही कुडंट मेक एनीथिंग इक्वल टू व्हाट ही शोड इन 1971. I don't know what happened and probably मतलब जो ऐसा कोई जना नहीं, I don't know of anyone who's seen this film, नहीं देखी हो बहुत में जो, and has not loved it, मतलब like या okay की बात नहीं कर रहा हूँ, because it's a very hard film, it's difficult to forget the climax, everything, even after watching all those the Bridge on River. Oh, Bhagat Singh was Piyush Mishra's first great. Yeah, यहाँ screenplay लिखा है. And dialogues likhe hain Piyush Mishra ne. That is, I didn't know that. I always thought Santoshi only was the writer. Thanks, Randeer, for adding that. And I miss, anyway. I miss the times of great dialogues. Great, you know, cinematic dialogues. Jab actors bole to aap usko sunke maza aaye, and you can carry those dialogues, you know, after the film too. Right. Kyunki ek dialogue hai film mein jo do baar repeat hota hai. You guys must have guessed it. Deepak Dobriyal aur Manav Kaur ka jo conversation hai ki Punjabi to wahan bhi hai, Sindhi wahan bhi hai, aur apne Musliman biradar to hai hi. To fir partition kyun kiya?
अगली बार नहीं गलती हो गई, करेंगे। दोबारा नहीं करेंगे, है ना। और नहीं, वो एक डायलॉग है ना सुहानी, मुझे बॉर्डर फिल्म की याद दिलाता है यार, कि बॉर्डर में भी वही एक सिमिलर डायलॉग था कि दोनों बॉर्डर के दोनों पार एक ही जैसे है, इस पार भी उस पार भी, लेकिन लाइक ऐसे युद्ध लैंग्वेज क्यों होता है, लैंग्वेज मतलब वो बहुत ही सिमिलर डायलॉग और बहुत ही सिमिलर फीलिंग दिलाता है वो दोनों डायलॉग्स, दोनों अलग अलग फिल्म्स में, ऑब्वियसली रिलेटेड टू द सेम वॉर, सो बहुत डीप डीप पर्सनल डायलॉग्स एक्चुअली इस फिल्म में। डायलॉग्स लिखने का स्कोप है, मतलब ये नहीं कि बहुत ही कोई हीरोइक डायलॉग्स है, पता है कि हीरो भले ही वो हीरो है लेकिन वो फंसे हुए हैं, दे आर हेल्पलेस, तो उनको कोई बहुत ही लार्जर देन लाइफ वाले डायलॉग्स नहीं मिले हैं। इट्स वेरी रिलेटेबल, उनकी उनकी हेल्पलेसनेस को, उनकी उनकी मजबूरी को, उनकी ग्रीफ को दिखाने वाले ही या बताने वाले ही कॉन्वर्सेशंस या डायलॉग्स हैं। I am really getting enlightened by Randhir's inputs. Okay, I He could have remember, of come course. on this YouTube Yes, video. Why didn't he join? I don't know, but Anjum Rajabali, of course. I think he wrote for Anjum Rajabali wrote for a lot of Prakash Jha films also, if I'm not wrong, Randhir. But I think he wrote for Rajnikant as well, the dialogues. एक्चुअली मुझे But ना, मैंने रणधीर को नहीं, क्यों, क्योंकि लाइक आप दोनों ने पहले से बुक किया था, इसलिए मुझे आप दोनों को लाइक इस फिल्म में तो रखना ही था। ऑब्वियस इंग्लिश में, इंग्लिश में नहीं कर पाए थे, लेकिन चक दे में किया, लेकिन अभी इस और एक फिल्म पे करना था आप दोनों के साथ ही, इसलिए मैंने रखा एक्चुअली। मैं एक चीज ऐड करना चाहता हूँ, जो सैड पार्ट है कि फिल्म इतनी सेलिब्रेट अब हो गई फाइनली आफ्टर ऑल दैट एंड ऑल, बट सैडली जो रियल प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे या हैं, मैं पता भी नहीं कि उसमें कोई बचा है या नहीं बचा है, या अगर बचा भी तो क्या कंडीशन है। दैट इज द सैड पार्ट कि व्हाट हैपेंड, बिकॉज एज पर रिकॉर्ड्स, जो रिकॉर्ड्स में नंबर्स हैं और जो एक्चुअल में मिसिंग है उसमें भी डिस्पैरिटी है। सो नेवर्थलेस दैट इज सैड एंड आई वांट। एक्चुअली एक चीज ऐड करना चाहूंगा कि बहुत ही थोड़ा क्लीशे जैसा रहेगा, क्योंकि प्रिजनर्स ऑफ वॉर के ही उसका आफ्टरमैथ अगर कुछ रहता ना, तो स्टार प्लस पे एक सीरियल आई थी विच वाज द रीमेक ऑफ क्यूडब्ल्यू, होमलैंड। क्यूडब्ल्यू वॉर ही नाम था ना उसका। क्यूडब्ल्यू नाम था, उसका नाम ही पीओडब्ल्यू था, बिजनेस हाँ ऑफ नहीं वॉर ही नहीं नाम था। बाय आई निखिल अडवाणी, डोंट नो, निखिल नो नो अडवाणी नो का था हाँ, निखिल अडवाणी का, एग्जैक्टली दे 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 एंड दे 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 सत्यजीत करेक्ट मिश्रा एंड पूरब कोहली। हाँ पूरब कोहली, दे एग्जैक्टली वो या 99 के वॉर के प्रिजनर्स ऑफ वॉर होते कारगिल, हैं, और कहते हैं पीओडब्ल्यू। आई डिडंट कंटेम्पररी वॉच, इट वाज हाई, डोल। इट वाज इन लॉट इन पब्लिसिटी, आई डिडंट वॉच इट, बट हाँ एटलीस्ट हाँ मैं भी नहीं देख न्यूज़पेपर्स वगैरह पाई, में मैंने देखा भी नहीं है। फर्स्ट एपिसोड जैसा देखा, क्योंकि वो काफी टेलीविजन वो फिल्मी जैसा जैसा था कंपेयर टू होमलैंड। होमलैंड ऑब्वियसली बहुत बहुत ही डार्क ग्रूसम जैसा था, लेकिन ये इतना वो एक्सपेक्टेशंस के पार नहीं हो पाया था, क्योंकि आई हैव वॉच्ड होमलैंड, सो मुझे काफी इतना अच्छा नहीं लगा था, लेकिन नेवर्थलेस वो भी एक जैसा था और इसमें था। लेकिन एक इफ चीज मैं आई और एक ऐड कर एक्चुअली और ऐड करना चाहूंगा, एम सॉरी मनीष जी, मैं आपको नहीं बट एक एक रेफरेंस आप दोनों ने मिस तो नहीं किया होगा, आई डोंट थिंक मनीष जी ने तो डेफिनेटली मिस नहीं किया होगा, लेकिन मुझे मेंशन करना था कि इस फिल्म में एक ये पीओडब्ल्यू वाली फिल्म है, ये फिल्म ने एक प्रीवियसली रिलीज्ड पीओडब्ल्यू वाली फिल्म को ट्रिब्यूट दिया है, विच वॉज रिलीज मच बैक देन, जो मनीष जी ने आई थिंक एक बार अभी मेंशन भी किया था, द ब्रिज ऑन द रिवर क्वाई रिलीज इन 1958। उनका जो स्टार्टिंग का एंथम था टोनो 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 टोनो, वो एक्चुअली इसमें भी प्ले होता है, सरप्राइजिंगली I didn't know that. एब्सोल्युटली। मैंने जब मैंने सुना, मैं हैरान हो गया, मैं दंग रह गया कि वाओ के ये एक ऐसी फिल्म में उस फिल्म का रेफरेंस दिया है, जो वो फिल्म भी जो ब्रिज ऑन द रिवर क्वाई भी एक प्रिजनर्स ऑफ वॉर वाली फिल्म है। वो बहुत watched that. It's amazing film. डेविड लीन, अमेजिंग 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 डेविड लीन डेफिनेटली ग्रैंड स्पेक्टेकुलर स्केल पे जैसे बनाई है, जैसे ऑब्वियसली अभी के फिल्म्स में ऐसा नहीं देखने नहीं मिलता है, जब होता भी हॉलीवुड में भी, वही हॉलीवुड में भी नहीं आता स्टफ ऐसा एग्जैक्टली वैसे, आई हॉलीवुड में गेट भी नहीं होता है। यू।
they are now stuck up in. When you're talking about music, now I'll say that music was the weakest part of this film. Very bad music. Terrible music, I'm telling you. अगर अच्छा कुछ भी emotional एक दो anthem आ जाता ना तो गाने से ही film मतलब वो जस्ट बिकॉज वो पाकिस्तान की गजल सिंगर है साजना वे मतलब व्हाट आर यू राइटिंग व्हाट आर यू सिंगिंग इट्स It's ridiculous. कितनी अच्छी कवाली हो सकती थी. Even the performance and lip syncing of that kavali is, it's very subpar in comparison to the whole movie. I really felt that a good music, memorable songs could have, you know, uplifted this movie to another level. And I also found that character of Colonel Shahryar very caricaturish and very annoying. मतलब He looked like a fool rather than, you know, a menacing colonel. So, ये दो मेरी शिकायतें हैं. एक तो that character in itself is very annoying. A perform भी वैसे तरीके से किया गया है and it's very caricaturish. बहुत एक अच्छा पाकिस्तानी, you know, colonel जो menacing होता और बहुत ही अच्छा एक written वहाँ पे character मुझे लगता है कि हो सकता था, which fell really short in comparison. न्यूट्रल पर्सपेक्टिव जैसा दिखाने का कोशिश बहुत किया है और लाइक वो जब हर फिल्म में जनाब जनाब का वो बहुत यूज होते रहता है जस्ट बिकॉज पाकिस्तानी है लाइक उन लोग तो सिर्फ वो जनाब जनाब ही वापरते है वो इस फिल्म में लाइक नहीं था बहुत ही कम था बहुत ही कम था लाइक वो बहुत ही रियलिस्टिक एंगल देखने को मिलता है क्योंकि ऐसे फिल्म एक्चुअली में नहीं होता है बहुत सारे ऐसे लाइक पाकिस्तान के लोग भी हम उन लोग बोलते कि नहीं हम लोग वी डोंट यूज द जे वर्ड लाइक इतने सारे टाइम व्हाट डू यू गाइस फील अबाउट द कर्नल शहरयार मतलब जो एक्टर लोग डिडंट कॉम्पिटेंट ऑन स्क्रीन जो एक्टर बना है वो जो प्ले किया ही इज अ वेरी ओल्ड टाइमर ही आई रिमेंबर सीइंग हिम ऑन फ्रॉम दूरदर्शन सीरियल आई डोंट नो हिज नेम बट फ्रॉम द फेस आई हैव सीन हिम आई हैव सीन हिम 90s वगैरह में दूरदर्शन के सीरियल्स में भी सो बट मैं आपको आप जो बता रहे हो तो आई डोंट नो इफ यू वॉच्ड अगेन आई हैव टू ब्रिंग दैट फिल्म अगेन दीवार लेट्स ब्रिंग अप बिकॉज उसमें जो के मेनन का रोल था जो कि मैंने सिंह वाला वो बैकफायर किया था अगर आपको याद हो वो एक्सेप्ट नहीं हुआ था बिकॉज लोगों को अगेन वो विलनी जो है वो हद से ज्यादा लगी थी प्रॉब्ली या तो हो सकता है कि वो कुछ उसकी ट्रैप में दोबारा पढ़ना नहीं चाह रहे थे आई डोंट नो बट यस ये लॉपसाइडेड व्यू जो है पाकिस्तानीज का इस पे बहुत बार डिबेट हुई है कि जब हम करते हैं बहुत कम फिल्म ऐसी हैं जैसे कि फाइनली राजी मूवी आई जिसमें कि आपको लगा कि हाँ यार ये एक रियलिस्टिक पोर्ट्रेयल है उनकी साइड की आर्मी है फोर्स का भी उसके अलावा जितनी भी मूवीज हैं उसमें थोड़ा कैरिक्टरिस्टिक तो है ही है कोई भी आप मूवी देख लो आई राजी के अलावा इनफैक्ट मुझे कोई भी ऐसी दिल्ली आपने ये देखी है क्या दिल्ली क्या रात और डॉक्टर ने भी जस्ट मेंशन की मैंने आधी देखी है मुझे इतनी ज्यादा ओके ओ वाओ फ्लाइट में देखी है एंड इट वाज इट बिकेम वेरी एटमॉस्फेरिक एंड yeah it was really moving wo bhi ek i think ye film abhi ke zamane mein underrated jaisa hai like bahut kam logon ne suni hai like wo bhi yahi sentiment ke bare mein baat karti hai ki kyun hua partition sab to ek jaisa hai to fir ye bhi uske bare mein baat karti hai aur it's a very well made film amazingly acted by manu rishi chaddha and vijay raj okay so I haven't seen that underrated word से मैं कुछ लिंक करना चाहता हूँ इस मूवी से बिकॉज underrated and overrated actually अब specially Instagram FB groups और WhatsApp overabused words more abused terms है ना जो फिल्म किसी फिल्म को भी उठा के उसको underrated हम बोल देते हैं और किस जो हमें
लगता है, और वो एक्टर ऐसा नहीं है कि हर जो फिल्म अच्छी अंडर रेटेड ही है. तो नाउ आई कैन से एंड आई कैन से वेरी कॉन्फिडेंटली दैट 1971 इज नाउ नो लॉन्गर एन अंडर रेटेड फिल्म. इट इज अ मच सेलिब्रेटेड फिल्म नाउ फाइनली. लेकिन मैं एक रेफरेंस देना चाह रहा हूँ एक एक्चुअल अंडर रेटेड फिल्म का, जो कि मनोज वाजपेयी की है, थोड़ी सी आर्मी से वो भी लिंक्ड है, इसलिए हैज बी मेंशनड हियर. There is a film called Chittagong. I don't know who all has watched that film. सुना है, actually मैंने बहुत सुना है इस फिल्म के बारे में. Based on Surya Sen and जो Chittagong uprising हुई थी, जिसमें कि students को the professor had actually utilized, या जो भी कह लो आप, student revolt था, और students भी बहुत young थे, 17, 18, उस पे फिल्म बनी है. तो वो फिल्म मैंने अभी देखी है, इनफैक्ट एक साल पहले ही देखी है. मैं काफी टाइम से उसको उम्मीद था. व्हाट्स द डायरेक्टर ऑफ दैट फिल्म मनीष? मेरे को बिल्कुल याद नहीं आ रहा, बट मुझे इतना पता है कि नवाजुद्दीन एंड विजय वर्मा. नवाजुद्दीन है, विजय वर्मा है, एंड आई थिंक वन मोर एक्टर इज देयर. ऑफ कोर्स वाजपेयी अगेन इज द लीड. बेदब्रदा पेन करके उसके डायरेक्टर है. आई थिंक असम में राजकुमार राव है, जयदीप अलावत है, राजकुमार राव वो भी आशुतोष गोवारिकर ने किया. हां तो एक्चुअली उसी से. हां यस, बिकॉज़ ऑफ दैट थिंग ओनली चित्तागोंग सफर्ड वर्स्ट, बिकॉज़ देयर इज अ वेरी फेमस और इनफेमस फाइट की फिल्म को पहले कौन सी रिलीज होगी, एंड बहुत सी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं कि केलेम जी जान से तो बिल्कुल ही फ्लॉप हुई थी, लेकिन उसकी रिलीज इन्होंने उसके चक्कर में सेम टॉपिक पे चित्तागोंग की रिलीज को टारगेट और सैबोटेज किया था, ऐसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज फ्लोटिंग हैं. तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि चित्तागोंग 1971 जितनी पावरफुल है वो है, बट इट इज अ गुड फिल्म डेफिनेटली अबाउट समथिंग विच मोस्ट ऑफ अस आउटसाइड बंगाल डू नॉट नो. And it is very well enacted. Again, Vajpayee in the lead role. वो film underrated है. So next video should be about Chittagong. हाँ, actually 2012 में ही आई थी वो film. मैं देख सकता हूँ यहाँ पे 12th October 2012. We could have had a conversation on it. Yeah. So I'll recommend you both to watch. But I am saying again, it is not as hard hitting or brilliant as 1971. But nevertheless, it is a worth watching and a good film, definitely, which is really underrated, not underrated to a cool term here. एक्चुअली 71 के वॉर पे ही एक फिल्म मुझे याद आ रही है जो अपकमिंग फिल्म है. मैंने सिर्फ उसका ट्रेलर देखा है, टीजर देखा एक्चुअली टू बी वेरी प्रिसाइज. पिपा करके एक है जो आने वाली है, राजा कृष्ण मेनन की है, जो मृणाल ठाकुर है और ये ईशान खट्टर है. हाँ एग्जैक्टली. सो वो काफी एक्साइटेड हूँ मैं वो फिल्म देखने के लिए. काफी फिल्म बनी है बॉर्डर के अलावा भी मूवीज बनी है, जो आपको विजेता मूवी बता रहा हूँ शशि कपूर की, एयरफोर्स, उसमें भी 71 को ही काफी बताया है. उससे पहले भी एक फिल्म है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, हिंदुस्तान की कसम, ओल्ड वन. यस रणधीर, आई वाज पर्पसली नॉट नेमिंग द पर्संस, बट यू मेंशनड इट, इट वाज द बच्चन्स. यस देयर इज अ ओवरऑल फॉर द रिलीज ऑफ दिस खेले हम जी जान से एंड वर्सेस चित्तागोंग. यस यस, आई डिडंट वांट to name them, but you named them, so yes, it was, it is a very famous fight which happened. He, anyway, both the films bombed. Khelem Ji Jaan se to I haven't watched, but this is a good film. Chittagong is a good film. हाँ, बट आप बता रहे थे 1971 के वॉर के ऊपर. आप मैं बोल रहा हूँ कि एक कमर्शियल फिल्म्स में एक बहुत पुरानी फिल्म है, आई थिंक हिंदुस्तान की कसम, जो 70s में आई थी, नॉट द अजय देवगन वन, राजकुमार. इट इज अगेन उस समय, उसमें भी एयरफोर्स पे 1971 पे दिखाया है. तो 1971 पे बहुत फिल्म्स बनी हैं, लोगों ने देखी हैं, कम देखी हैं वो अलग बात है, बट इनफैक्ट 65 या उस पे 47 पे ज्यादा फिल्म्स नहीं, ज्यादा फिल्में नहीं बनी है. नहीं है 71 एंड 99 कारगिल आर द मोस्ट सेलिब्रेटेड फिल्म्स, आर द वॉर्स ऑन स्क्रीन. आई थिंक मुझे एक फिल्म लाइक नॉट जस्ट ये वाली नहीं, 71 के वॉर वाली फिल्म ज्यादा याद नहीं आती, लेकिन वही टाइम्स पे एक और फिल्म आई थी, टैंगो चार्ली, जो कि अजय देवगन और इसकी थी, बॉबी देओल की, बहुत बहुत वेल मेड, बहुत अच्छी थी, क्योंकि इट वाज अ वेरी डिफरेंट वे ऑफ, वेगली रिमेंबर दैट मूवी, नॉट मच, नो, बट स्टिल मैंने जब देखी थी, मुझे भी वेगली, इतनी वेगली रिमेंबर नहीं है, लेकिन जब तीन फेज जैसे अमेरिकन
स्नाइपर में किसी तीन टूर्स में वो जाता है, तो इसमें भी तीन टूर्स में जाता है और तीन अलग अलग इलाकों में जाता है और लाइक उसकी ही स्टोरीज एग्जैक्टली लाइक किसी हॉरर्स ऑफ वॉर एंड नॉट जस्ट वॉर की उन लोग जो सिविल अनरेस्ट्स होते हैं वो भी दिखाया है उस फिल्म में, लाइक जस्ट अ ग्रेट फिल्म. उसमें नेक्सल्स दिखाए हैं उसमें, इफ आई एम नॉट रॉन्ग उसमें नॉर्थ ईस्ट का दिखाया है, नॉर्थ ईस्ट का दिखाया है उसमें, बंगाल दिखाया है, आंध्रा का जो में जो ये नेक्सलाइट फ्रॉम आंध्रा वाला भी दिखाया है, एंड देन एंड्स विद कारगिल इफ आई एम नॉट. सो विजेता रणधीर आल्सो इज सेइंग विजेता यू मस्ट वॉच यार, हाउ कैन यू मिस विजेता, इट इज संकेत आई एम नॉट श्योर बिकॉज लक्ष्य एंड ऑल इज और लक्ष्य आल्सो इज totally inspired by Vijayta, whether Farhan was joke which we inside joke which we share Manish, I thought it was Raj Joshi on Vijayta when I was watching. नहीं मेरे को तो कई बार मैं तो सिमिलर फेस है दोनों बहुत ज्यादा है, आप गधे आप तो जानते हैं, मैं रियलाइज दैट इट वाज कुणाल कपूर, मैं तो ये डुप्लीकेट्स फोटोज लगा के तो मैं को तो हमेशा लगता था कि शशि कपूर का ही सन है जो कयामत से कयामत तक में आमिर खान का दोस्त बना है, बहुत बाद में रियलाइज हुआ दो लोग हैं एट टाइम आई थॉट कि उन्होंने उसको राज जोशी को कास्ट किया था. सो दैट इज एन अंडररेटेड फिल्म विजेता बिकॉज लक्ष्य केम एंड लक्ष्य उतनी ब्लॉकबस्टर ना होने के बाद भी सेलिब्रेटेड फिल्म है और लक्ष्य फॉलोज द सेम पैटर्न, इफ यू हैव सीन यू कैन कंपेयर, इवन जब लक्ष्य आई थी तब वी कुड फील कि वही एक यूथ का अनेबल टू फाइंड द his target in life and then Vijayta and it's but Vijayta is more deep of course. It's probably also the right time to mention Vijayta because अभी फोर्थ को ही शशि कपूर की डेथ एनिवर्सरी थी. राइट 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 इट इज. और जब हम उनकी कंट्रीब्यूशन की बात करते हैं हिंदी सिनेमा में कि उन्होंने कितने अच्छे प्रोजेक्ट्स को शेप किया एंड दे ही कंट्रीब्यूटेड टुवर्ड्स हिंदी सिनेमा, उसमें वन ऑफ एब्सोल्युटली देम इज विजेता. डेफिनेटली इट्स टेक्निकली आल्सो वेरी ब्रिलियंट 83-84 की मूवी है. The way जो aerial shots हैं Air Force के और India Pakistan, it's very well shot. There is no doubt. So मणिशंकर की ही एक और 16 December देखी थी. 16 December. 16 December was hit of course. 16 December was hit. Tango Charlie. It was a fun film. मतलब now it might sound hilarious and technical aspect में sound very juvenile, लेकिन back then it was a fun film. It was a fun film, yeah. No doubt. So I hope 1971 पे जब हम बात कर रहे हैं तो जो studio Sagar का है and Anand Sagar, right? He should come out with something similar, if not better, because what he showed in it's a long time now. I don't want him to be another John Matthew Matan who makes a cult film and then goes out of limelight. So I think he should come back. John Matthew Matan ne Sarfaroz banayi thi na, to uske baad kuch aisa kuch substantial nahi kar paya, to main wohi keh raha hu ki I hope he at least does something equal to what he showed. Right. Absolutely. और इवन मैं जस्ट लाइक आई थिंक बोलना चाहता था कि कुछ जेपी दत्ता जैसा भी ना करे, जैसे उन्होंने आई थिंक उनकी कमबैक जैसा फिल्म थी पलटन करके थी, वो इतनी ज्यादा चली नहीं क्योंकि उन्होंने सेम घिसा पिटा जैसा लाइक बॉर्डर जैसा और LOC कारगिल जैसा लाइक वो इमोशनल जैसा ज्यादा जर्नी रहता ना, वो फिर से पलटन में लाने की कोशिश की थी और वो नहीं चली थी अभी के टाइम्स में वैसा था, तो वो वैसा भी कुछ नहीं करना चाहिए. मैं आई वुड लाइक टू ऐड कि व्हाई आई लव 1971 क्योंकि अगर 1971 में आप एक जितने कैरेक्टर्स हैं वो जो मेन पांच कैरेक्टर्स हैं अगर उन सब के लिए वाइफ और गर्लफ्रेंड्स ले आए और उन सबको एक एक गाने दे दे, उन सबकी बैक स्टोरी दे दे, तो बनती है बॉर्डर. तो व्हाट आई लव्ड अबाउट पीयूष मिश्रा स्क्रीन प्ले, वेरी फोकस्ड एंड वेरी इकोनॉमिकल, बहुत ही कैफियत से भरा हुआ स्क्रीन प्ले है, नो डिस्ट्रैक्शन. हमें नहीं, वी जस्ट सी मनोज बाजपेयी'स वाइफ once when she's fighting, probably it's his wife only who is fighting with the Pakistani government, jo sare jails ko visit karte hain, and we get to see one
scene where the character of Ahmed, who is about to, you know, bomb the cabin, gets a flashback of his gown and his family. Right. And most of these emotional things are done again through dialogues. Ki main Pune se hoon, meri do beti hai, or all these conversations. So it's a very focused script. Very focused script. भाई कौन सी मूवी है जो अंधेर ने मेंशन की अ न्यू लव स्टोरी, मैंने कभी नाम भी नहीं सुना इसका, तो हिमेश रेशमिया. I watched Shikhar because of John Matthew Mathai. Disappointing. But yeah. Coming back on 1971, just the closing thoughts from my side. Because हमने अभी टैंगो चार्ली और मणिशंकर का कई बार नाम ले लिया और जेपी दत्ता का भी, तो मैं एक मुझे कुछ याद आया कि जब टैंगो चार्ली आ रही थी फिल्म, तो मेकिंग से वही रिलीज से पहले इंटरव्यूज उस समय आते थे, तो उसने ये पर्पजली चीज मेंट की थी जो मुझे तो बहुत पसंद है, बट संकेत ने भी उस चीज को पॉइंट किया है जो प्रॉब्लम काफी लोगों को है जीपी दत्ता. ही पॉइंटेड आउट सेम थिंग टैंगो चार्ली की रिलीज से पहले कि यार हिंदी फिल्म्स में वॉर फिल्म्स मतलब फिर सॉन्ग हो रहा है, फिर लड़ने जा रहा है फिर सॉन्ग हो रहा है, वाइफ स्टोरी फिर सॉन्ग हो रहा है, वॉर फिल्म्स क्रिस्प होनी चाहिए, एंड दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू मेक इन टैंगो चार्ली. That was one observation which I wanted to share. The other is the common thing of J.P. Dutta war films in 1971 is again Manoj Bajpayee. He played a very important role of Yogendra Yadav in L.O.C. Paramveer Chakra, jinko finally yeah. mila, and he was excellent. Trust yes. me, I never have shied away from saying that I loved L.O.C. whatever happened to it. Scenes with Ashutosh Rana specifically, and even the way, I mean, it was, he was in great form. So what I'm trying to say is that he, even with in the same genre, if we talk about it, so genre ke different treatments, whether it's LOC, whether it's Chittagong, ho, and of course, 1971, Bajpayee showed his class, and he is different in all these three. Yeah, you watch Chittagong also, and if you haven't seen Sanket, LOC, you'll see and you'll realize what I'm saying. LOC thodi starting kyunki 4 ghante ki hai film hai वैसे तो क्या बात में इंटर अब वो कट हुई है. It should have been a series, ideally speaking, if you ask me, rather than a film, तो ज़्यादा celebrate होती. But anyhow, but Bajpayee, मतलब I was saying that he remains the integral part, of course. We need to talk about that scene जब वो बैरक नंबर 6 में अपनी रात गुजार के आए हैं, and just the physical toll and mental toll it has taken on him, and the way he has acted that scene कि आपकी जो देश का जो एहसान है वो तो मैं देख के आ चुका हूँ बैरक नंबर 6 में, और वो हमको बाद में पता चलता है, उस जब वो सीन एंड होने वाला होता है तब हमें पता चलता है कि he was sent to spend a night with, you know, the people who have gone mad and who couldn't take the all these struggles, and he has spent a night with them, or ye humko scene end hote tak pata chalta hai, lekin the way he has acted that scene, it's amazing. Actually, मैंने अभी ये फिल्म देखी थी ना, अभी जस्ट इस वीडियो के लिए मैंने रिवॉच की थी. मैं देख रहा था और टीवी पे, और मेरे पापा देखने लगे, आधे से ही थोड़ा देखने लगे, और फिर उनको क्यूरियोसिटी होने लगी, तो वो मेरे मतलब ऑफिस जाने के बाद वो खुद देखने लगे. इतना लाइक बेचैनी, लेकिन इतना क्यूरियोसिटी हो रहा था कि ओके देखना चाहिए, कुछ अलग देखने मिल रहा है बॉलीवुड से. सो उन्होंने देखा, और फिर जाके एक बार देखने के बाद मेरे से डिस्कस किया कि यार वो मनोज बाजपेयी वाला है ना, वो रोल मारना नहीं चाहता उसको, मतलब इंडिया पार कुछ तो होना चाहिए था. वही बोल रहा हूं, ऑल ऑनेस्ट द वे इट एंड्स, तो एंड वी आर नॉट प्रिपेयर्ड फॉर इट, क्योंकि इतने होप के साथ फिल्म शुरू होती है. इट्स अ स्टोरी ऑफ होप, एंड इट जस्ट वर्क्स एज एन एंटीडोट ऑफ दैट होप एंड पॉजिटिविटी, क्योंकि आपको लगता है कि हाँ यार, जैसे दीवार में हुआ था कि दिल सक्सीड, ये पहुंच जाएंगे, बट बस वो मतलब मरता तो वो अपनी जमीन पे ही है, लेकिन वापस उसे ले जाया जाता है. तो एंड द फिल्म इवन टॉक्स अबाउट होप, एंड इट्स हार्ट ब्रेकिंग टू सी दीपक डोबरियाल्स कैरेक्टर टॉकिंग अबाउट होप, जबकि हमें पता है कि कुछ नहीं होने वाला है. एंड ही सेज कि मेरे पास होप ही है, और
यही इसके बिना तो जिंदा रहना भी मुश्किल है. तो दिस इज ब्रिलियंस ऑफ राइटिंग. Absolutely. So, guys, thank you so much. Finally, like एक 1 hour celebration, like मजा आया ये करते हुए. So, सेम. like I think मतलब कभी 1 घंटा गुजर गया पता भी नहीं चला इस ब्रिलियंट फिल्म को डिस्कस करते हुए, इस ब्रिलियंट फिल्म को सेलिब्रेट करते हुए. मुझे नहीं लगा था कि हम इतना बात करेंगे. और लाइक और भी बहुत सारा चीज है इस ग्रेट फिल्म के बारे में बात करने के लिए. बट आई थिंक वी हैव लाइक दिस टाइम, छोटा समय है इसलिए. लेकिन सो बट फाइनली थैंक यू सो वेरी मच. बहुत बहुत धन्यवाद मनीष जी और सुहानी, आप दोनों का इस लाइक इस सेलिब्रेशन पे आने के लिए. देखते हैं नेक्स्ट टाइम कुछ चिट्टगोंग पे या और कोई फिल्म पे करते हैं. आप लाइक चक दे इंडिया जैसी ही ऐसे, और चक दे इंडिया 1971 जैसी इतनी अच्छी अच्छी फिल्म्स पे हम डिस्कस कर चुके हैं. सो देखते हैं और कोई आप दोनों के दिमाग में ऐसी कुछ अच्छी फिल्म आती हो तो डेफिनेटली हम उस पर डिस्कस करेंगे. यार द ईयर बट इज एंडिंग और अब हमें 2008 की फिल्में थोड़ी हाँ रिवाइज करनी टारगेट होने शुरू चाहिए. करनी तो चाहिए. नहीं, ग्रेट, इट वाज ग्रेट एज ऑलवेज टू बी हियर संकेत. 2008 बट लाइक टिल देन देर आर सम क्वाइट अ फ्यू फिल्म्स लाइक तारे जमीन पर है, और आई थिंक वो है वो लाइक वैसे फिल्म भी है डेफिनेटली, जो इट इज वेरी एक्सेप्शन, दे आर वेरी मच एक्सेप्शन. सो उन पे भी एक्सेप्शन डिस्कस करना डेफिनेटली. वो है ही. सो या बट थैंक यू लेट्स गाइस, सी. इट वाज ग्रेट फॉर थैंक्स सुहानी, थैंक्स अ मजा लॉट, आया. थैंक्स अंकित, एंड थैंक्स टू रणधीर ऑल्सो. ही या रियली थैंक यू गिव्स डॉक्टर. मेनी थिंग्स, ही टोल्ड मेनी थिंग्स व्हिच आई वाजंट अवेयर ऑफ. थैंक्स फॉर दैट, एंड लुकिंग फॉरवर्ड अगेन ऐसे सेशन और किसी फिल्म को हम पकड़े जिस पे करते हैं, राइट? एब्सोल्युटली.